Oh my god, you liked my last video so much and I'm very grateful for your love. So I'm back with my another tote bag. यार मुझे लगता है मैंने कोई गलती मीशो डाउनलोड कर लिया। आई मीन द बैग आई गॉट वो भी सिर्फ 300 रुपये के अंदर, वो भी इतनी बढ़िया क्वालिटी में। यार एक बार तुम इसका स्पेस देखो, इट्स सो ह्यूज एंड क्लासी। इसका स्पेस चेक कराने के लिए मैंने अपना सवाना का बैग इसमें डाला एंड उसके बाद भी इसमें बहुत स्पेस है। लिटरली द बैग इज़ सो chic and classy. If you also want to buy this bag, comment for links.